तो हेलो दोस्तों, आज हमारे गैराज में ये हीरो वालों की स्प्लेंडर प्लस BS6 FI वेरिएंट बाइक, जिसके अंदर इंजेक्टर लगा हुआ है। ये आप देख पा रहे होंगे। इस बाइक में क्या प्रॉब्लम आ रही थी दोस्तों, इसके जो इंजन साउंड है बहुत ज़्यादा हो रहे थे। तो मैं आपको पहले सुना दूँ, जो इसका इग्निशन है वो ऑन कर लेता हूँ और उसके बाद में बाइक को मैं स्टार्ट कर लेता हूँ और आपको जो है इसके इंजन साउंड सुनाऊँगा। तो दोस्तों हमारी जो बाइक थी वो स्टार्ट हो गई और इसके इंजन साउंड आप सुन दोस्तों। जैसे ही थोड़ा सा मैंने रेस लिया और इसके इंजन साउंड बहुत बिगड़ होकर के इसके इंजन साउंड आ रहे हैं। तो ये जो इंजन साउंड दोस्तों किस चीज़ के हैं, ये सारी इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं। अगर बाइक में आपके पास स्प्लेंडर प्लस BS6 FI बाइक है, अगर इस तरह से उसके इंजन साउंड आ रहे हैं तो आप उस साउंड को किस तरह से बंद कर सकते हैं और आपकी जो बाइक थी स्पेशली मक्खन सी हो जाएगी, उसके जो साउंड होंगे एकदम मस्त हो जाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में ये सारी जानकारी आपको देने वाले। तो चैनल पर आप पहली बार आएँ तो चैनल को प्लीज़ कर लेना है सब्सक्राइब और बेल आइकन को आपको ऑल पे सेट कर देना है। न्यू वीडियो जब भी डालूँ तो सबसे पहले आपके पास आ जाए। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा लंबी करते हुए ना हुए, तो दोस्तों यहाँ पे मैं थोड़ा सा मार्क का निशान मार देता हूँ। कभी आप ये वीडियो में कमेंट करें कि भाई ये दूसरी बाइक है और आपने जो आवाज़ थी वो दूसरी बाइक की सुनाई, तो आप ये देख पा रहे होंगे यहाँ पर दोस्तों मैंने 2 टिक कर दिए हैं अपने रेड मार्कर की मदद से। तो दोस्तों जो इसके टेबिट की साउंड है, ये जो आवाज़ आ रही थी, ये टेबिट साउंड आ रही थी, तो मैं टेबिट को जो है अपना सेट कर लेता हूँ। उसके बाद में यही बाइक दोस्तों और यही मार्कर आपको दिखाऊँगा कि जो हमारी स्प्लेंडर प्लस की कुछ इस तरह से आवाज़ थी। बाइक को पहले स्टार्ट कर लेता हूँ मैं। ये इस तरह से आवाज़ थी। दोस्तों ये जो आवाज़ आ रही है सारी की सारी इस बाइक की बंद हो जाएगी। तो दोस्तों आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें और एक वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को कर देना लाइक और आप कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी। तो पहले जो इसके टेबल है उनको सेट कर लेता हूं, उसके बाद में आपको इसके साउंड सुनाऊँगा। क्या काम है माली लगा होगा। तो दोस्तों जो अपनी बाइक थी स्प्लेंडर प्लस BS6 FI बाइक, इसके जो थे हमने टेबिट सेट कर दिए और आप ये वही बाइक है, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे मैंने जो रेड कलर के मार्कर से 2 टिक लगा रखे हैं, दोनों हैं वही बाइक है। तो पहले क्या अपनी बाइक का जो इग्निशन है वो ऑन कर लेता हूँ मैं। उसके बाद में दोस्तों बाइक के अंदर सेल्फी लेता हूँ और मेरी बाइक जो थी दोस्तों स्प्लेंडर प्लस ये जो गैराज में आई हुई थी स्टार्ट हो गई और आप इसकी आवाज़ सुन पा रहे होंगे। जो बाइक की आवाज़ थी यानी कि जो इंजन साउंड आ रहे थे वो सारे मस्त हो गए एकदम, यानी कि सिर्फ टेबिट सेट करने से ही जो हमारी बाइक की आवाज़ थी इंजन साउंड, इंजन की आवाज़ वो बंद हो गई है। तो दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी, एक प्यारा सा कर देना है कमेंट, और जानकारी दोस्तों आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर देना लाइक। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।